नमस्कार, स्पिरिचुअल डॉक्टर्स फॉर होलिस्टिक हेल्थ पर आपका स्वागत है। इस प्लेटफॉर्म पर हम सुनते रहते हैं अलग अलग मेडिकल एक्सपर्ट, मेडिकल डॉक्टर्स को, डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ होलिस्टिक हेल्थ, स्पिरिचुअल हेल्थ को। हमारे प्रोग्राम प्लेटफॉर्म का उद्देश्य है हेल्थ, जो इतना मुश्किल और चैलेंजिंग लगता है, वो अगर हमारे पास राइट नॉलेज है, होलिस्टिक नॉलेज, स्पिरिचुअल नॉलेज, तो हम हेल्थ को ज्यादा बेटर वे में कैटर कर सकें। इस प्लेटफॉर्म पर डॉक्टर रमन कपूर सर आ चुके हैं, जो जिन्होंने एक्यूपंक्चर पे हमें बताया था और खुद मेरा सेशन भी हुआ था एनर्जी मेडिसिन के ऊपर। ये फील्ड बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत पावरफुल है। जितना हम इसे अच्छे से समझ सकें, हमारे लिए ये उतनी अच्छी बात होगी। तो आज हमारे साथ डॉक्टर सुनीता कपूर जुड़ रही हैं, जो एक्यूपंक्चर के लिए मेडिकल डॉक्टर्स को ट्रेन करती हैं। हमारे प्लेटफॉर्म पे डॉक्टर विजय गिरधर सर आ चुके हैं, चंडीगढ़ से साइकेट्रिस्ट। आपको याद होगा वो सेशन भी यहाँ पर हुआ था, उन्होंने भी एक्यूपंक्चर की ट्रेनिंग ली है सुनीता कपूर मैम से। तो हमारे पास काफी सीनियर एक्यूपंक्चरिस्ट आज है और डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ हेल्थ, ईस्टर्न अप्रोच टू हेल्थ, वेस्टर्न अप्रोच हेल्थ को देखते हुए हेल्थ, हेल्दी रहने के लिए किन बातों का हम ध्यान रखें, इस पर आज हम चर्चा करेंगे। हर एक बार की तरह हमारा जो पैटर्न है, पहले टॉक 40 मिनट्स 50 मिनट्स का टॉक, फिर थोड़ा सा क्वेश्चन आंसर। आप टाइपिंग में अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं और फिर लास्ट में मेडिटेशन के साथ सेशन को एंड किया जाएगा। हेल्थ, हम हेल्दी बने, ह्यूमैनिटी हेल्दी बने, इस प्रयास में आप जुड़ते रहते हैं, आपका भी धन्यवाद। डॉक्टर सुनीता कपूर से हम आज सीखेंगे। स्वागत है मैम आपका, नमस्कार, वेलकम। थैंक यू डॉक्टर रंजन फॉर इनवाइटिंग मी ऑनटू दिस प्लेटफॉर्म। आई एम रियली प्लीज्ड एंड हैप्पी टू शेयर my knowledge and the information I have regarding health with a group of people, group of doctors, and treating it in a holistic manner, you know, not just with the medications, but explaining also to them the importance of diet, lifestyle, along with acupuncture and moxibustion, which is the prime therapy to balance all the energies in the body. Thank you, Dr. Ranjan. Welcome, ma'am. Before starting the session, we would like to hear your own personal experience, jo Raman sir ne hame bataye the, ki how you turned to field of acupuncture. Yes, sir. I am basically a Western medical doctor. I did my MBBS from Lady Harding Medical College in Delhi, and I got my MD pediatrics. I was doing my MD pediatrics when I had a medical problem for which was resolved by acupuncture. So that's when I developed faith into acupuncture. Dr. Raman was already practicing it, and he was the one who helped me come out of the physical ailment I had. So earlier than that, you know, I used to feel that it is something, some hanky-panky, you know, how can needles resolve problems like this? And literally, I completely got rid of my problem and developed a lot of faith in the system. And that is when I went to China, did the entire course, which they had developed for the doctors. And it was easy for doctors to learn. It was just a 1-year course. Otherwise, they have a 4-year course for TCM, where in the last year, they teach acupuncture. So after that, there was no, you know, looking back.
And I came back and I joined Dr. Raman, and then, you know, gradually went to the Western aspect because I wanted to have a lot of scientific knowledge about acupuncture. That is, in China, we were not given the scientific knowledge, the Western knowledge about acupuncture. It's in America, in US, and in Canada. When I went at these places, everything was explained in a more scientific manner. So it became all the more acceptable to me. And I'm sure the doctors who are attending this lecture would also believe in that we should have the complete know-how and the scientific basis for acupuncture. And once I got that, then, you know, I have been practicing for last 36 years now, and it's amazing. So many members in the family have got problems which were resolved with acupuncture. And, you know, that really makes your faith firmer, and you can help your patients better, because with a firm faith only, if a doctor is, you know, having complete faith in the pathy, you can transfer that faith into the patients and bring up the healing. So that is what we are doing now. We are practicing at GK and at Gangaram Hospital in Delhi, and me, my husband, and my son also, who is an anesthetist. And he's done his fellowship in pain management. He's also joined us, and he treats patients for pains. And me and Raman treat patients with the emotional problems, psychosomatic problems, a lot of internal diseases with acupuncture. Thank you so much, Dr. Sir, for inviting me. So today we start with my talk. I would like to start my presentation. Can I start that, Dr. Ranjan? Yes, ma'am, please. Okay. So our topic for today is holistic approach to health with acupuncture concepts. We must know what are the basic concepts of acupuncture through which we can heal our body. I have divided today's lecture into various micro topics. We'll start with the definition of health, and what is the Western concept of health, what are the Eastern concepts of health, which include the yin-yang concepts in relation to human body, what are the causative factors of disease which bring about diseases in our body. They are not bacteria, viruses, or other microorganisms. They are the environmental factors, our diet, our lifestyle, the sleep pattern. In sab ki wajah se hi jo bimariyan hoti hai, we will be covering those factors. Then what are the methods to balance the yin and yang? You know, ki yin yang ko hum body mein kaise balance kare taki ye sare jo factors hamari body ke andar aa chuke hain unko hum remove kar sake. And how does acupuncture work? What is the mechanism? And I was specially asked by Dr. Ranjan to speak a little about PNST, the prickling neurostimulation technique, which is an important technique to balance the yin and yang mechanism and qi's in our body. Thank you, ma'am, for accepting my request about PNST. Yeah, you're most welcome, Ruksa. So according to the World Health Organization, health is a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease. This was the definition for very, very, very long time. In last few years, they have added two more important aspects to it, which are emotional and spiritual. So when we treat a patient, we have to treat the patient with all the five aspects in mind. So treating a human body is not difficult. What is more difficult is to treat the emotions, the mental aspect of the body. And spiritual, definitely, no one believed that spirituality is so important for every human being to heal their body. Now, even the WHO accepts it, that spiritual health is an important aspect, and we should pay an attention. Like Dr. Ranjan had told a lot about, the name of the organization is also the Spiritual Doctors. So I'm sure everyone understands the importance of spirituality through meditation, whatever way they feel like, you know, but they should always add spirituality in their life. And acupuncture has got the potential to influence
all the five aspects of health. This is the importance that I'm going to emphasize in my presentation. अगर हम एक्यूपंचर की बात करते हैं तो सबसे पहले बात आती है यिन और यांग एनर्जीज के बारे में कि बॉडी के अंदर दो तरह की एनर्जीज होती हैं. एक तो जो बॉडी को बनाती है उसे हम यिन एनर्जी बोलते हैं और एक जो बॉडी से काम करवाती है उसे हम यांग एनर्जी बोलते हैं. वो इन मॉडर्न एरा मॉडर्न टाइम्स में इसी यिन यांग एनर्जीज को ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की तरह बोला जाता है कि बॉडी के अंदर जो सारे नर्वस सिस्टम ऑटोमेटिकली काम करते हैं उसे ही हम यिन यांग कॉन्सेप्ट बोलते हैं. जैसे यिन जो होता है वो पैरासिंपेथेटिक नर्वस सिस्टम को बोला जाता है और यांग जो है सिंपेथेटिक नर्वस सिस्टम को बोला जाता है. तो बॉडी के अंदर इन दो नर्वस सिस्टम का जब भी बैलेंस होगा तो आप हेल्दी रहेंगे. आपका जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग रहेगा. कोई भी जो फैक्टर होता है जो कि पैथोजन होता है जैसे वायरसेस है, एक्सट्रीम कोल्ड है, एक्सट्रीम हीट है, ह्यूमिडिटी है, ये सब बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर सकता अगर आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रहेगा. और इम्यून सिस्टम स्ट्रांग रखने के लिए हमें अपने ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम को स्ट्रांग रखना पड़ेगा और उसको स्ट्रांग रखने के लिए हमें नॉलेज लानी पड़ेगी कि क्या हमारी बॉडी के अंदर यिन एनर्जी है और कौन सी यांग एनर्जी है और किसका इम्बैलेंस है जिससे कि हम हेल्दी रहें. अगर हम एनवायरनमेंट में देखें तो बॉडी और एनवायरनमेंट दोनों सिंक्रोनसली रहते हैं. अगर हम नेचर के साथ साथ चलते हैं तो वी रिमेन हेल्दी. जहां हम नेचर से अलग होते हैं हमारे को डिजीज घेर लेता है. तो यिन यांग कॉन्सेप्ट जितना नेचर में है उतना ही ह्यूमन बॉडी के अंदर है. नेचर में दिन रात दे आर द मेन कॉन्सेप्ट्स ऑफ यिन एंड यांग. कि दिन जो है सन जब राइज हो रहा है तो यांग है, रात है जब मून राइज हो रहा है तो यिन है. ऐसे ही बॉडी के अंदर जो भी हमारा एक्सटीरियर ऑफ द बॉडी होता है वो यांग होता है. जो इंटीरियर इंपॉर्टेंट इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं वो हमारे यिन होते हैं. तो अगर एक्सटीरियर स्ट्रांग होगा तो अंदर के ऑर्गन्स जो है वो प्रोटेक्टेड रहेंगे. अगर यांग स्ट्रांग है तो यिन भी प्रोटेक्टेड रहेगा. इस तरह से यिन और यांग का बैलेंस जितना नेचर में है उतना ही ह्यूमन बॉडी में है. ये दो ऑल्दो दे आर ऑपोजिट एनर्जीज बट दे कैन नॉट लिव विदाउट ईच अदर. राइट ऑफ साइड ऑफ द बॉडी इज कंसिडर्ड यांग, द लेफ्ट साइड ऑफ द बॉडी इज कंसिडर्ड यिन. लेकिन दोनों जो है एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते. इसी तरह से जितना हम यिन और यांग में बैलेंस बिठा के रखेंगे उतना ही हम हेल्दी रहेंगे. अगर हम लेमैन टर्म में ये समझना चाहें कि यिन और यांग होता क्या है. यिन और यिन जो होता है उसके अंदर वो सारी क्वालिटीज होती है जो कि वाटर के अंदर होती है. और यांग जो होती है वो होता है जो क्वालिटीज जो सारी फायर में होती है वो यांग होता है. तो बॉडी के अंदर वाटर एंड फायर का बैलेंस होना ही यिन यांग बैलेंस है. फायर होती है जैसे स्टमक फायर जिससे हमको भूख लगती है और हमारा खाना डाइजेस्ट होता है. लिवर फायर जिससे कि हमारी सारी बॉडी की एनर्जी स्मूथली रन करती है. हार्ट फायर जिससे कि हार्ट प्रॉपर पंप करता है. तो सभी तरह की जो फायर्स होती हैं बॉडी के अंदर उससे हमारी बॉडी के फंक्शंस प्रॉपर होते रहते हैं. फायर जिस तरह से ब्राइट होती है, जिस तरह से ऊपर की तरफ उठती है, अपर बॉडी को इन्वॉल्व करती है, ये सब कंडीशंस जो है वो दिखाती है कि फायर कितनी बैलेंस्ड है. जैसे ब्लड प्रेशर है आपका तो इसका मतलब आपके अंदर बॉडी के अंदर एक्सट्रीम फायर है. ब्लड प्रेशर के सारे सिम्टम्स बॉडी के ऊपर वाले हिस्से में होते हैं. सिर में दर्द होना, डिजीनेस होना, रेड आईज होना, ये चक्कर आना, ये सब फायर एक्सेस फायर की वजह से है. सिमिलरली अगर वाटर को हम देखा जाए तो वाटर जो है ठंडा होता है, कूल होता है, नीचे की तरफ फ्लो करता है और उसके वो जिस भी कंटेनर में डालो उसकी शेप ले लेता है, फैलता नहीं है आग की तरह. तो वाटर जो हमारा होता है लोअर बॉडी को बोलते हैं हम. तो वाटर की प्रॉब्लम्स जैसे कि एडिमा, पैरों के अंदर स्वेलिंग होना,
वेट का बढ़ना, ये सब एक्सेसिव वाटर टाइप की कंडीशंस हैं, जिसमें ये दिखाता है कि आपकी फायर नॉर्मल भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, लेकिन आपका वाटर एक्सेस में है। तो जो भी क्वालिटीज वाटर की होंगी, याद रखें, जिस भी बीमारी को आप देखें, पहले देखें कि इसके अंदर वाटर की क्वालिटीज फिट हो रही हैं, तो इसका मतलब यिन का एक्सेस है। अगर इस बीमारी में फायर की क्वालिटीज फिट हो रही है, तो इसका मतलब वो यांग का एक्सेस है। ये कुछ मैंने टर्म्स लिखी हैं, विच इन आवर डेली लाइफ पर्टेन टू यिन एंड यांग। ये आई थिंक ऊपर का जो हेडिंग है वो उल्टा हो गया है, जो यिन वाला है उसकी जगह हम यांग लिख देंगे, और जो यांग लिखा है उसकी जगह हम यिन लिखेंगे। तो जो यांग चीजें हैं वो होती हैं हीट, और यिन होती है ऑपोजिट उसका, कोल्ड। तो जितनी भी बॉडी के अंदर, अगर सपोज आपको बुखार हो गया, बुखार होने का मतलब है आपका यांग बढ़ गया। अगर आपको बहुत ठंड लग रही है, चिल्स हो रही है, शिवर्स आ रहे हैं, हाथ पैर ठंडे रहते हैं, तो इसका मतलब आपके अंदर यिन एक्सेस हो गया है। ऐसे ही डार्कनेस पर्टेन्स टू यिन एंड लाइट पर्टेन्स टू यांग, मतलब कि ब्राइटनेस, जो भी अगर सपोज आपको अर्टिकेरिया हो रहा है, अर्टिकेरिया इज ऑलवेज अ रेज्ड पैटर्न एंड लाइट ब्राइट, सो दैट इज मोर ऑफ यांग। जहां आपके पिगमेंटेशन हो रही है, डार्क पिगमेंटेशन हो रही है, जैसे फेस पे होती है कई लोगों के, तो दैट इज बिलोंगिंग टू यिन, दैट्स अ यिन डिजीज। सन बिलोंग्स टू यांग, मून बिलोंग्स टू यिन, ब्राइटनेस एंड शेड अगेन यांग एंड यिन। एक्टिविटी, व्हेनेवर यू आर परफॉर्मिंग ऑल द एक्टिविटीज ड्यूरिंग द डे, दैट इज That belongs to yang, means your आपका जो yang all the time work कर रहा है। When you are resting at night, that means your yin is getting build up. तो जो जो आप जो जो भी आप activity करेंगे, that will always be in favor of yang. और जो जब भी आप rest करेंगे, तो समझें कि आपका जो yin है वो बन रहा है। yin का मतलब होता है सारे हमारे structures, हमारे cells, जो कि कंज्यूम हो रहे हैं जब भी आप कोई एक्टिविटी कर रहे हैं। तो रात के टाइम ये सारे सेल्स जो हैं वो रिप्लेनिश होते हैं, दोबारा से रीस्ट्रक्चर होते हैं, सो दैट यू आर गेटिंग रेडी फॉर द यांग एक्टिविटी फॉर द नेक्स्ट डे। अगर रात को ये यिन पूरा रिप्लेनिश नहीं हुआ, तो हम नेक्स्ट डे के लिए तैयार नहीं होते, और हमारी बॉडी इतनी फिट नहीं होती कि वो अगले दिन काम कर सके। Same way, when we have any skin conditions, any skin lesions which are round and raised are yang, and any skin lesions which are flat and dark in color, they are yin. According to the directions in the nature, the north and west, they belong to yin, whereas east and south belong to yang. Because we know the sun rises in the east and goes towards the south. And after south, it starts to set in. So whenever it starts to set in, it goes into the yin matter. Right side of the body is yang, left side of the body is yin. Day and night, I told you, day is yang and night is yin. According to the weather, spring and summer are yang, autumn and winter are yin. So in spring and summer, we get more yang diseases, right? So during these, we should be eating yin food. Yin food means cold food. Whereas in autumn and winter, they belong to yin. So there is excess of yin in the atmosphere. It more of yin can enter our body. It can make our body cold. So we should be eating yang food. Yang food means warm food. Okay, the yang rises up, involves the yang diseases involves the upper part of the body, and yin diseases involve the bottom part of the body. Okay, and yang pertains to the functioning of all the organs, and structure is belongs to yin. जैसे हमारा heart है, तो heart का structure जो होगा वो होगा yin, लेकिन उसका जो pumping action है वो होगा उसका यांग।
सो बीमारी या तो यिन में आ सकती है जब स्ट्रक्चरल डिफेक्ट होता है, जैसे हार्ट के अंदर कोई वेल्व का डिफेक्ट हो गया, दैट विल बी कंसिडर्ड यिन डेफिशिएंसी ऑफ द हार्ट. अगर हार्ट की पंपिंग एक्शन में प्रॉब्लम हो गई, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी में प्रॉब्लम हो गई, सो दैट विल बी मोर ऑफ यांग डेफिशिएंसी ऑफ द हार्ट. सो वी शुड नो and in simple terms of yin and yang in the body. What does yin and yang suggest in the body? Like we, I said, right side is yin, left side is yang. Front of the body is yin, back of the body is yang. Interior of the body is yin, exterior of the body is yang. And if we come to the organs, you know, some of the organs which are solid in structure, they have the main function of manufacturing the important substances which make up the body. So these organs are called yin organs. They are the most important organs of our body. Inhe healthy rakhna bahut zaruri hai. Heart, liver, spleen, lungs and kidney. Ye jo organs hain, inse hamare body ki puri energy banti hai. Hamari body ke sare fluids bante hain. हमारी बॉडी का जेनेटिक मटेरियल बनता है. अगर हम ये हेल्दी रखेंगे तो हम अपने जीन्स तक भी आगे जो ट्रांसफर करने अपने बच्चों में वो हेल्दी बना सकते हैं. देन हॉलो ऑर्गन्स वो होते हैं जो अंदर से बिल्कुल हॉलो होते हैं एंड दे हैव द मेन फंक्शन ऑफ रिसीविंग द फूड एंड ची एंड ट्रांसफरिंग इट टू द आउटसाइड. तो इन्हें बोलते हैं यांग ऑर्गन्स. जैसे स्टमक जो है वो फूड को लेता है, डाइजेस्ट करता है और फिर वेस्ट मटेरियल को नीचे इंटेस्टाइन्स में पास ऑन कर देता है. ब्लैडर भी यूरिन को एक्युमुलेट करता है और फिर पास ऑन कर देता है एक्सटीरियर को. गॉल ब्लैडर भी जो है लिवर का बनाया हुआ बाइल, बाइल भी एक तरह का एसेंस है बॉडी में जो कि लिवर से बनाया जाता है, जो बॉडी को पूरा डिटॉक्स करता है, वो गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है. सो हॉलो ऑर्गन्स जो होता है उनका फंक्शन है टू स्टोर द इम्पोर्टेंट मटेरियल्स सब्सटेंसेस मेड बाय यिन ऑर्गन्स. तो हमें यिन ऑर्गन्स को भी स्टिमुलेटेड रखना है, यांग ऑर्गन्स को भी स्टिमुलेटेड रखना है ताकि दोनों अपना काम ठीक से कर सके. एक कॉन्सेप्ट है ची. अगर आपने डॉक्टर रंजन की भी टॉक सुनी होगी, आई एम श्योर उन्होंने ये कॉन्सेप्ट भी कवर किया होगा. ची का मतलब होता है बॉडी के अंदर एनर्जी, जिसको हम एनर्जी मेडिसिन का उन्होंने नाम लिया कि बॉडी के अंदर ये ची होती क्या है. कई लोग इसको प्राणा बोलते हैं जो कि बॉडी के हर सेल में होती है, हर पार्ट में होती है. इसी ची को जो है दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, यिन ची को और यांग ची. यिन ची जो होती है वो बॉडी को, बॉडी के जितने भी फ्लूइड्स हैं इंक्लूडिंग ब्लड, ब्लड भी एक तरह का बॉडी फ्लूइड है. ऊपर से लेके नीचे तक हम कर देखें तो CSF सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड भी जो है बॉडी का फ्लूइड है. लैक्रिमल फ्लूइड आईज में है, सलाइवरी फ्लूइड माउथ में है, जॉइंट्स में साइनोवियल फ्लूइड है, लंग्स में सर्फेक्टेंट है, स्किन में स्वेट है. सो जितने भी हमारे फ्लूइड्स हैं बॉडी के दे फॉर्म यिन ची. लिम्फैटिक्स दे आल्सो फॉर्म यिन ची. सो दे हैव द फंक्शन ऑफ नरिशिंग एंड मॉइस्टनिंग. पूरी बॉडी को नरिश करते हैं. जैसे ब्लड जो है अपने साथ ऑक्सीजन लेके जा रहा है पूरी बॉडी में, तो वो पूरी बॉडी को नरिश करेगा और मॉइस्चन करेगा. अगर यिन ची की कमी हो जाएगी तो बॉडी के अंदर बहुत ज्यादा लिथार्जी आ जाएगी और ड्राइनेस आ जाएगी, क्योंकि ना तो नरिशमेंट रहेगा और ना ही मॉइस्चर रहेगा. सो यिन ची के ये फंक्शंस हैं. अगर आपको ड्राइनेस आ रही है, चाहे वो ड्राइनेस आंखों में हो, चाहे वो ड्राइनेस माउथ में हो, चाहे वो ड्राइनेस स्किन में हो, यूरिनरी एरिया में हो, जहां भी ड्राइनेस आपको फील होगी वहां पर इसका मतलब है उस यिन ची की कमी है. हर एक जो एरिया बॉडी का है वो डिफरेंट यिन ऑर्गन और मेरिडियन से कनेक्टेड होता है. जैसे आईज की हम बात करें तो आईज कनेक्टेड होते हैं लिवर से. तो अगर लिवर आईज में ड्राइनेस होती है, जो कि आजकल ज्यादा कंप्यूटर वगैरह यूज करने से हो जाती है, तो इसका मतलब है कि लिवर की यिन एनर्जी कम हो गई है.
तो लिवर की यिन एनर्जी को बढ़ाने के लिए कुछ स्पेसिफिक एक्यूपंक्चर पॉइंट्स होते हैं। कई लोग जब ओल्ड एज होती है उनकी, तो उन्हें लगता है कि मुंह सूख रहा है बार बार, थोड़ा सा दो घूंट पानी पिएंगे ठीक हो जाता है, फिर बार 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 मुंह सूखता है, ये क्या की प्रॉब्लम है? दिस इज अगेन इट कैन बी स्प्लीन यिन डेफिशिएंसी और स्टमक यिन डेफिशिएंसी। बॉडी के अंदर बोनी प्रॉब्लम्स होने लगती है एक सर्टन एज के बाद, 40-50 के बाद, जो बोन्स के अंदर जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड होता है वो अगर ड्राई अप होने लगे तो दैट इज किडनी यिन डेफिशिएंसी। तो अलग अलग जगहों पे जो भी ड्राइनेस होती है वो अलग अलग ऑर्गन्स और मेरिडियंस इन्वॉल्व होते हैं, जिन पे कि हम नीडल्स लगा के और उनको स्टिमुलेट करके यिन एनर्जी को पैदा करते हैं, और साथ में कुछ डाइट में कुछ लाइफस्टाइल में चेंजेस बताते हैं जिससे कि ओवरऑल बॉडी की यिन एनर्जी बढ़ जाती है। ठीक है, दूसरी होता है यांग एनर्जी। जो यांग एनर्जी होती है वो हमें हेल्प करती है चलने में, हमें वार्म रखती है, बॉडी के जितने भी सिस्टम्स के फंक्शंस वर्क कर रहे हैं, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, हम सांस ले रहे हैं तो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, खून चल रहा है पूरी नाड़ियों में तो वो पूरा सर्कुलेटरी सिस्टम, ये सारा जो वर्क है ये कर रहे हैं यांग जी। जहां भी हम जो भी सिस्टम चलना बंद हो जाता है या कम हो जाता है तो वो यांग की डेफिशिएंसी की वजह से होता है। अगर हम कहते हैं कि हार्ट पंप स्लो कर रहा है, इसका मतलब हार्ट यांग डेफिशिएंसी। साथ में यांग जी का एक और जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है वो होता है वार्मिंग, कि हमें हमारे थर्मोस्टैट को मेंटेन रखना, बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखना। अगर बॉडी का टेम्परेचर कम हो जाता है दैट मीन्स यांग ची की डेफिशिएंसी हो गई है, बॉडी के अंदर हीट की डेफिशिएंसी हो गई है। यिन ची जो है, सिंस ये फ्लूइड होता है तो ये बॉडी की कोल्डनेस को मेंटेन करता है। तो यिन और यांग मतलब कि बॉडी का हीट एंड कोल्ड, वॉटर एंड फायर बैलेंस हमेशा रहना चाहिए, देन ओनली वी कैन बी डिजीज फ्री। थोड़े से पैथोलॉजिकल चेंजेस जो बॉडी के अंदर आते हैं वो हैं यिन और यांग के इम्बैलेंस की वजह से। कई बार बाहर के जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं, अगर बाहर कोल्ड ज्यादा है तो वो भी बॉडी के अंदर आ सकता है, जिससे कि हमें कोल्ड सिंड्रोम्स हो जाते हैं। कोल्ड सिंड्रोम जैसे कि अगर हम यहाँ से कहीं हिल स्टेशन पे जाते हैं, सडनली वहां पे टेम्परेचर चेंज होता है तो वहां पे पेट खराब हो जाता है, उल्टी आने लगती है, उसका मतलब है जो एक्सेस कोल्ड है बाहर का वो हमारी बॉडी के अंदर चला गया और हम उसको अडेप्ट नहीं कर पाए। हमारी बॉडी की अडेप्टेबिलिटी थी, जो इम्यून सिस्टम था बॉडी का, जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम था वो वीक था, और उसकी वजह से हम ये कोल्ड सिंड्रोम्स हमें डेवलप होता है एंड वी स्टार्ट टू हैव वॉमिटिंग एंड डायरिया वेन एवर देर इज एक्सेस कोल्ड आउटसाइड। ऐसे ही एकदम हीट स्ट्रोक हो जाता है समर्स में, अगर बाहर बहुत गर्मी होती है और हमारी बॉडी वीक है तो वी कैन टेक दैट हीट इनसाइड एंड कॉज हीट सिंड्रोम, राइट? तो उसमें यांग एक्सेस हो जाता है। ऐसे ही बॉडी के अंदर जब हम बहुत ज्यादा कोल्ड फूड खाते हैं, रॉ फूड खाते हैं, जैसे कि कई लोग ना डाइटिंग करते हैं बहुत ज्यादा, उसमें जैसे वी ओनली ईट रॉ फूड और कोल्ड फूड्स, तो उनके अंदर यांग की कमी हो जाती है। सिंस यांग की कमी हो जाती है, यिन नॉर्मल रहता है लेकिन रिलेटिवली बढ़ जाता है। अगर यिन रिलेटिवली बढ़ जाता है देन वी कॉल दिस एज यांग डेफिशिएंसी सिंड्रोम, बट मोर ऑफ कोल्ड सिंड्रोम। तो इसमें बॉडी के हाथ पैर ठंडे रहते हैं, और जब हम मोक्सा करते हैं या वो बॉडी को कुछ भी तरीके से हीट देते हैं तो दे फील गुड। ऐसे ही जब बॉडी की यिन कम हो जाती है, यिन कम होती है जैसे कि सपोज आप लैपटॉप पे ज्यादा देर काम करें, रात को जब यिन टाइम है, सोने का टाइम है, आप उठ के टीवी देख रहे हैं या मोबाइल देख रहे हैं, उससे आपकी यिन कंज्यूम होती है। जितनी भी रेज बॉडी के अंदर पड़ती हैं उन सब रेज से हमारी यिन एनर्जी कम होती जाती है, और जितनी यिन कम होगी यांग का उतना ही बढ़ावा होगा और वो फिर से हीट सिंड्रोम की तरह एक्ट करेगा। और ये होता है मेनली जैसे ब्लड प्रेशर है, डायबिटीज है, ये सब हीट सिंड्रोम्स हैं, बट हीट सिंड्रोम मोस्टली बिकॉज ऑफ द डेफिशिएंसी ऑफ यिन।
हमारे लाइफस्टाइल की वजह से, स्ट्रेस की वजह से यिन बहुत ज्यादा कंज्यूम होता रहता है और रिलेटिव यांग एक्सेस जो है इन बीमारियों को लाता है। तो अगर हम मॉडर्न एरा में देखें ये यिन यांग इम्बैलेंस होता क्या है, यांग एक्सेस जो होता है दैट इज सेम एज सिंपैथेटिक हाइपर फंक्शन। आपका जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो ज्यादा वर्क कर रहा है, जैसे कि फीवर वगैरह में होता है, हाइपर थायराइडिज्म में होता है। यिन एक्सेस होता है जब आपका पैरासिंपेथेटिक फंक्शन नर्वस सिस्टम हाइपर फंक्शन करता है या सिंपेथेटिक हाइपो करता है, जैसे कि ओबेसिटी में होता है। यांग डेफिशिएंसी जो होता है वो सिंपेथेटिक हाइपो फंक्शन होता है। सपोज मोस्टली डाइजेस्टिव इश्यूज जो होते हैं वो यांग डेफिशिएंसी की वजह से होते हैं, कि खाना आप खा रहे हैं उसके बाद आपको ब्लोटिंग शुरू हो जाती है, नौजिया सा लगने लगता है, दैट इज ऑल बिकॉज ऑफ सिंपेथेटिक हाइपो फंक्शन। यिन डेफिशिएंसी इज पैरासिंपेथेटिक हाइपो फंक्शन, जो कि मैंने अभी बताया, जिसमें कि डिजीजेस लाइक हाइपरटेंशन, डायबिटीज, हाइपोथायरॉयडिज्म, दे ऑल कम इन दिस। नाउ जो मेन आज की प्रेजेंटेशन का टॉपिक है वो है कॉजेज ऑफ यिन यांग डिस्टर्बेंसेस विच लीड टू द डिजीजेस, कि मेन कारण क्या है जिनसे कि हम बीमार पड़ते हैं। कोई बहुत बड़े कॉजेज नहीं है, सिर्फ 10% कॉजेज हैं जो कि हम नहीं टैकल कर सकते। 90% ऑफ द कॉजेज आर मैनमेड एंड दे आर कंट्रोल, दे कैन बी कंट्रोल्ड बाय अस, कि हम उसको खुद अपने आप कंट्रोल कर सकते हैं, वो हमारे हाथ में है। जिसमें कई ऐसे फॉल करते हैं जैसे कि 6 एक्सटर्नल एनवायरमेंटल फैक्टर्स, कि जो बाहर का एनवायरमेंट है, जब भी मौसम चेंज होता है, जैसे हम दिल्ली में रहते हैं तो हमारे पास प्रॉपर 4 सीजन्स हैं। हमें एक तरह से ये जो 4 सीजन्स हैं ये हमें 4 तरह की एनर्जीज दे रहे हैं। ठंड में ठंड की एनर्जी दे रहे हैं, स्प्रिंग में स्प्रिंग की एनर्जी दे रहे हैं, विंड की एनर्जी दे रहे हैं, गर्मियों में हीट की एनर्जी दे रहे हैं, बारिशों में ह्यूमिड की एनर्जी दे रहे हैं। तो इन सब एनर्जीज का हमें फायदा उठाना चाहिए, हमारी ये हेल्प करते हैं हमारी बॉडी को और हेल्दी रखने में। बट लेकिन हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो इतना वीक हो चुका होता है बिकॉज ऑफ ऑल द अदर फैक्टर्स जो हम अभी पढ़ेंगे, हम इन जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं इन्हें एक फायदे की जगह यही हमें नुकसान पहुंचा देती है। जैसे कि सपोज अगर कोल्ड है, आजकल ठंड चल रही है, विंटर्स चल रहे हैं, अगर हम ये विंटर्स विंटर वाली एनर्जी को सन में बैठ के इस विंटर एनर्जी को अपने बॉडी के लिए पॉजिटिव तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी बॉडी को हेल्दी बना सकते हैं। लेकिन अगर हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम वीक हो चुका होता है तो यही ठंड हमें नुकसान पहुंचाएगी, हमारे अंदर जाके और हमें हमारे अंदर इतनी यिन को बढ़ा देगी कि जो भी यिन एक्सेस वाली बीमारियां होती हैं वो होने लगेंगी हमें। ऐसे ही 5 इमोशंस हैं, दे आर द मेन कॉजेज ऑफ डिजीज। और हम कहते हैं कि इमोशंस को कंट्रोल करें, इतना इजी नहीं होता इमोशंस को कंट्रोल करना। इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए स्पिरिचुअलिटी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, प्लस एक्यूपंक्चर में एक स्पेशल टाइप का ट्रीटमेंट होता है जिसे कहा जाता है 5 एलिमेंट ट्रीटमेंट, कि जो बॉडी के 5 तत्व हैं, जो बॉडी जिन 5 तत्वों से बनी है, उन 5 तत्वों में हर एक तत्व जो है एक पर्टिकुलर इमोशंस के साथ जुड़ा है। जैसे लिवर एंगर के साथ जुड़ा है, हार्ट जो है जॉय के साथ जुड़ा है, स्प्लीन जो है वो एंग्जाइटी के साथ जुड़ा है, मेटल जो है वो सैडनेस के साथ जुड़ा है, ग्रीफ के साथ जुड़ा है, और वाटर जो है, जो किडनीज है हमारी, वो फियर फ्राइट के साथ जुड़ी है। सो इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए भी एक्यूपंक्चर किया करा जा सकता है, जिसमें कि हम 5 एलिमेंट ट्रीटमेंट यूज करते हैं। डाइट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, वो हम अभी देखेंगे कैसे हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। फिजिकल एक्सर्शन, वेदर इट इज एक्सेसिव और लैक ऑफ एक्सरसाइज, कैन इज एन इम्पॉर्टेंट एंड वेरी इंपॉर्टेंट कॉज ऑफ डिजीज। कि जब भी हम फिजिकली एक्सर्ट करते हैं अपने आप को, तो हम हमारी बॉडी के स्ट्रक्चर को, सेल्स को यूज कर रहे हैं। तो हम अगर एक्सेसिव एक्सर्शन करते हैं फिजिकल, तो उससे भी यिन डेफिशिएंट होता है। और अगर हम
एक्सरसाइज नहीं करते हैं, सारा दिन लेटे रहते हैं, टीवी भी आजकल रिमोट से ऑन ऑफ होता है, उसको भी आप को कुछ कर उठना नहीं पड़ता, बैठे बैठे ही जो आदमी सारी चीजें करता रहता है, तो हमें बहुत ज्यादा यांग की डेफिशिएंसी हो जाती है। ऐसे ही फ्लेम बॉडी के अंदर जो बनता है, ब्लड बॉडी के अंदर रिटेन होता है, दे बिकम द इम्पोर्टेंट कॉजेज ऑफ अदर डिजीजेस। जैसे हम कहते हैं कोलेस्ट्रॉल, बॉडी के अंदर जो कोलेस्ट्रॉल है वो इट इज नथिंग बट फ्लेम रिटेंशन। फ्लेम कैसे बनता है बॉडी के अंदर, जब भी बॉडी के अंदर का जो डाइजेस्टिव सिस्टम वीक होता है तो जो भी हम खाते हैं वो प्रॉपरली एसिमिलेट नहीं होता, डाइजेस्ट नहीं होता, पार्ट ऑफ इट बिकम्स फ्लेम। ठीक है, तो ये मोस्टली इम्पॉर्टेंट होता है, हमारे अर्थ एलिमेंट को काफी स्ट्रांग रखना चाहिए। अगर अर्थ एलिमेंट वीक होगा तो बॉडी के अंदर जो भी फ्लूइड होगा वो फ्लेम में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये फ्लेम जाके जो है डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में फंस जाएगा। लंग्स में फंसेगा तो एस्थमा कर देगा, जॉइंट्स में फंसेगा तो आर्थराइटिस कर देगा, ओवरीज में फंसेगा फ्लेम तो पॉलिसिस्टिक ओवेरियन डिजीज कर देगा। इस तरीके से काफी तरीके की बीमारियां कर सकता है। ऐसे ही जो स्टैग्नेंट ब्लड होता है, स्टैग्नेंट ब्लड का मतलब होता है सपोज हमारा हार्ट प्रॉपरली पंप नहीं कर रहा है तो ब्लड जो है कई आर्टरीज में जाके स्टैग्नेट कर जाता है। ये स्टैग्नेंट ब्लड जो है यही कारण बनता है आगे जाके कैंसर्स, ट्यूमर्स, कई तरह के चाहे बिनाइन है चाहे मेलिग्नेंट है वो फॉर्म करने में, और कई टाइप के पेन्स जो कि किसी भी दवाइयों से किसी भी ट्रीटमेंट से ठीक नहीं होते हैं। तो ब्लड स्टैग्नेशन जो है इस एक मेन कारण है पेन्स एंड मासेस बॉडी के अंदर बनने का। बाकी और भी कई कारण है, जैसे ट्रॉमेटिक इंजरी, कोई चोट लग जाती है आपको, एक्सीडेंट हो जाता है, कोई मेजर इंसेक्ट बाइट है, रेडिएशंस। ओके, रेडिएशंस आर नॉट ओनली द एक्सरे और सीटी स्कैन और दीज रेडिएशंस, रेडिएशंस आर आल्सो लाइक द रेडिएशंस व्हिच आर कमिंग फ्रॉम योर मोबाइल फोन्स, रेडिएशंस व्हिच आर कमिंग व्हेन यू आर यूजिंग अ लैपटॉप, रेडिएशंस व्हेन यू आर सीइंग द टीवी। सो दीज रेडिएशंस आर आल्सो द कॉजेस ऑफ डिजीजेस, imbalance of yin yang. All the diseases, all the factors which I have mentioned here, they cause the yin yang imbalance in our body and hence the disease. Sleep, last one is the sleep. Jo neend hai wo itni ek important cheez hai body ke andar jisme ki hamari jiske jis samay hamari puri ki puri yin energy banti hai. यिन एनर्जी का मतलब होता है कि सारा वो सब्सटेंसेस जो कि हमें अगले दिन काम में लेने हैं बॉडी के लिए, वो रात को सोने के टाइम ही बनते हैं, और वो सोने का टाइम भी एक स्पेसिफिक बहुत इम्पोर्टेंट है जो हम अभी डिस्कस करेंगे। कई कारण है इसमें बीमारी के जो कि बॉडी के कई डिफरेंट डिफरेंट टाइम पीरियड पे होते हैं। जैसे प्रीनेटल जो प्रॉब्लम्स कॉन्जेनाइटल होती है, हम कहते हैं हेरिडिटरी है, वो डिपेंड करती है कि हमने किस टाइप का जेनेटिक मटेरियल अपने बच्चों को दिया है। तो उन बच्चों के अंदर जैसे हाइपरटेंशन, डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, शॉक एंड स्ट्रेस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, ये सब हो सकता है। चाइल्डहुड के अंदर जो होते हैं मोस्टली जो 6 एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं वो ज्यादा इफेक्ट करते हैं, क्योंकि उनकी एनर्जी बहुत सॉफ्ट सटल होती है, तो कुछ भी, इसलिए वो कहते हैं बच्चों को ठंड से भी बचा के रखो, गर्मी से भी बचा के रखो, वो ये वाले फैक्टर्स उनमें ज्यादा करते हैं। साथ में होता है इरेगुलर डाइट, ओवर फीड करना बच्चे को इज ऑल्सो द कॉज ऑफ मेनी डिजीजेस, एक्यूमुलेशन डिसऑर्डर हो जाता है, सभी चीजें जाके बच्चों के अंदर एक्यूमुलेट हो जाती है। एंड लास्टली बच्चों के अंदर इमोशनल डिस्टर्बेंसेस बहुत होते हैं बिकॉज ऑफ द अब्यूजिव पेरेंट्स, सेपरेशन ऑफ पेरेंट्स, दिस इज एन इम्पॉर्टेंट कॉज ऑफ लॉट ऑफ इमोशनल डिसऑर्डर्स इन चिल्ड्रन। और एडल्ट्स में मोस्टली इट इज द लाइफ स्टाइल विच इज द कॉज ऑफ डिजीज। एनवायरमेंटल फैक्टर्स मैंने आपको बताया, विंड, हीट, डैम्प, ड्राइनेस, फायर एंड कोल्ड। फायर जो है वो किसी भी उसमें आ सकती है, ये
अपने फील्ड में, जैसे कि सर्दियां हैं, सर्दी में भी आपको फायर वाली बीमारी हो सकती है अगर आप हीटर्स यूज करेंगे, बिकॉज बॉडी को अडेप्ट करने का मौका ही नहीं मिल रहा है ठंड से, तो आप हीटर्स यूज कर रहे हैं तो बॉडी के अंदर की फायर आप बढ़ाते हैं. सो हीटर्स बिकम एन इम्पोर्टेंट कॉज ऑफ डिजीज एंड कॉज यांग एक्सेस इन द बॉडी एंड ऑल्सो रिड्यूस द अडेप्टेबिलिटी ऑफ द बॉडी टूवर्ड्स कोल्ड. इमोशनल फैक्टर्स जो हैं वो मैंने आपको भी बता चुकी हूँ, एंगर, जॉय, ग्रीफ, एंग्जाइटी, फियर, डिपेंडिंग अपॉन वॉट पर्टिकुलर ऑर्गन इज वीक इन योर बॉडी. आइदर जो है ये इमोशंस या तो उस ऑर्गन को और वीक कर देगा, या अगर जो ऑर्गन वीक है उसी से जुड़ा हुआ जो इमोशन है वो आपके अंदर और प्रेडोमिनेंट हो जाएगा. अगर किसी को लिवर प्रॉब्लम है तो या तो वो आदमी ज्यादा गुस्से वाला हो जाएगा, एंगर बढ़ जाएगा उसका, या अगर किसी को एंगर ज्यादा है, गुस्सा ज्यादा आता है, तो उसका लिवर खराब होने के चांसेस बहुत ज्यादा है. सो इट्स बोथ वे राउंड. तो एंगर इफेक्ट्स लिवर एंड गॉल ब्लैडर, जॉय एंड शॉक इफेक्ट हार्ट, एंग्जाइटी, ओवर थॉटफुलनेस, बार बार कुछ कुछ सोचते रहना, स्ट्रेस में रहना, एंग्जाइटी में रहना, वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत वीक कर देता है. ग्रीफ, सैडनेस जो है लंग्स और लार्ज इंटेस्टाइन को वीक करता है, और फियर जो है वो किडनी और ब्लैडर को वीक करता है. जब हम डाइट की बात करते हैं तो डाइट में सबसे ज्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज होती है वो होती है क्वालिटी ऑफ डाइट, जो कि सबको पता है कि हमें कैसे बैलेंस डाइट लेना चाहिए. क्वांटिटी ऑफ डाइट कि कितना खाना चाहिए, ये भी सबको पता है, आजकल इतने न्यूट्रिशनिस्ट हैं, सब लोग ये चीजें सब बताते हैं. बैलेंस्ड फूड क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है फ्रॉम द यिन यांग एंगल, कि अगर किसी आदमी को कोई यिन तकलीफ है तो उसे यिन फूड अवॉइड करना चाहिए, उसे यांग फूड खाना चाहिए. यिन फूड, यिन प्रॉब्लम का मतलब है कि इज हैविंग से दिस हाइपरटेंशन के या ओबेसिटी है के, तो उसे यिन फूड अवॉइड करना चाहिए. ठीक है, अभी मैं आपको पूरी लिस्ट बताऊंगी कि यिन फूड कौन से हैं और यांग फूड कौन से हैं. उसके बाद है टाइम ऑफ ईटिंग. टाइम ऑफ ईटिंग बहुत जरूरी है. अकॉर्डिंग टू द बॉडी क्लॉक, जो स्टमक में मैक्सिमम एनर्जी होती है वो 7 AM to 9 AM होती है, उस समय हमें ब्रेकफास्ट ले लेना चाहिए. सो ब्रेकफास्ट का टाइम होता है 7 to 9 AM. 1 to 3 PM जो होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन का टाइम होता है, जिस समय हमें लंच ले लेना चाहिए. तो सबसे बेस्ट एसिमिलेशन ऑफ फूड तब होता है. और जो सपर टाइम होता है, डिनर टाइम होता है, दैट शुड बी बिटवीन 5 to 7 PM. मतलब 7 बजे से पहले पहले डिनर खत्म कर लेना चाहिए, क्योंकि यही एक ये टाइमिंग्स हैं जिस जब हमारे डाइजेस्टिव ऑर्गन्स सबसे ज्यादा काम करते हैं. और हमने अगर इस समय नहीं खाया, इसके अलावा कभी भी खाया, तो फूड गेट्स रॉटन, इट रिमेन्स अनडाइजेस्टेड. और अनडाइजेस्टेड फूड जो है टॉक्सिन्स होते हैं. टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए हमारे लिवर को बहुत एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है, हमारे सारे डाइजेस्टिव सिस्टम्स को एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है, जिसकी वजह से वो वीक हो जाते हैं. वीक हो जाते हैं और फिर हम कहते हैं कि हम थोड़ा बहुत भी एक्स्ट्रा खा लेते हैं, थोड़ा बहुत भी हैवी खा लेते हैं, तो हमारे को ब्लोटिंग होनी शुरू हो जाती है, नौजिया होना शुरू हो जाता है, बार बार रोज रोज पैंटॉप और इस तरह की मेडिसिन लेने की जरूरत पड़ती है, डाइजीन्स लेने की जरूरत पड़ती है. तो वो टाइमिंग सही ना रखने की वजह से होता है. देन स्पीड ऑफ ईटिंग, जल्दी जल्दी खाना, ये भी बहुत मुश्किल कर देता है. प्रॉपर फूड को मैस्टिकेट करके नहीं खाया तो भी बीमारी हो सकती है. इमोशंस वाइल ईटिंग, हमेशा हेल्दी इमोशंस रखने चाहिए, कुछ भी नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए वाइल ईटिंग. उससे भी जो है खाना, कहते हैं ना जो भी हमारा मेन दिमाग में चल रहा होता है, खाना हमको वही एनर्जी हमारी बॉडी के अंदर ग्रो करता है. अगर हम किसी के बारे में हेट्रेड सोच रहे होते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर वही खाना जो है वो नेगेटिविटी पैदा करता है. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव हेल्दी इमोशंस वाइल ईटिंग. एनवायरमेंट वाइल ईटिंग, ऑल द डिस्ट्रैक्शंस हैव टू बी रिमूव्ड, टीवी, फोन, कंप्यूटर, एंड यू शुड बी हैविंग लॉट ऑफ ग्रेटिट्यूड वाइल ईटिंग, की
शुक्र है हमें ये मिला, खाने को मिला, एंड भगवान को हमेशा थैंक्स करके हमें ये खाना खाना चाहिए। खाने के अंदर, खाने के एक एक कलर का स्वाद लेना चाहिए कि सब कलर उसमें हो हमारे खाने में, एक एक तरह, एक एक टेस्ट का हमें आना चाहिए कि हमने अभी मीठा, नहीं तो हम आधे टाइम तो टीवी देख रहे होते हैं, खाना खा रहे होते हैं, वी डोंट इवन नो कि हमने कितना खाया है, क्या खाया है, किस कलर का खाया है। सो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि सारे डिस्ट्रैक्शंस हटा के और शांति से खाना खाना चाहिए विद लॉट ऑफ ग्रेटिट्यूड। सो ये एक लिस्ट है यिन फूड की और कोल्ड फूड की, जो कि जिसमें भी यिन की एक्सेस हो उसे ये खाना नहीं खाने चाहिए, और जिसमें यिन की डेफिशिएंसी हो उन लोगों को ये खाना जरूर खाना चाहिए। मैं ये पूरा लिस्ट जो है वो डॉक्टर रंजन को पास ऑन कर दूंगी, ही विल शेयर इट विद द होल ग्रुप। ये भी यिन फूड्स की लिस्ट है, कंटिन्यू। देन यांग फूड, यांग में मतलब हुए जिनके अंदर हीट ज्यादा है, ऐसे लोगों को ये चीजें नहीं खानी चाहिए। वी नो अबाउट अनियन, गार्लिक, यू नो आमंड, वॉलनट, मैंगो, ये सब गर्म होते ही हैं। इसके अलावा भी और भी कई चीजें हैं जो कि गर्म होती हैं, जो कि जिन भी इंसान के अंदर ऐसी बीमारियां हैं जो कि हीट की वजह से हैं, यांग एक्सेस की वजह से हैं, वो इन्हें अवॉइड करें। और जो यांग डेफिशिएंट वाले हैं वो इनको जरूर खाएं। तो उनके जिनको बहुत ठंड लगती है, जिनको कि हाथ पैर हमेशा ठंडे रहते हैं, फिंगर्स नीली पड़ जाती हैं, उन्हें ये फूड खाने चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट लिस्ट है, कॉमन डैम्प फूड आइटम्स। डैम्पनेस बॉडी के अंदर बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, जहां पे भी डैम्पनेस होगी वो फ्लेम बन जाएगा और वो बॉडी के अंदर हर जगह जम जाएगा। अगर वो साइनसिस में जम जाता है, अगर वो फेस में जमता है तो वो साइनोसाइटिस बना देता है, लंग्स में जमता है एस्थमा बना देता है, ब्लड वेसल्स में बनता है तो एथेरोस्क्लेरोसिस हो जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा देता है, ओवरीज में बताया था मैंने वहां हो जाता है, रिपीटेड यूटीआई, अगर ब्लैडर में चला जाता है तो रिपीटेड यूटीआई हो जाते हैं, प्रोस्टेट में चला जाता है प्रोस्टेटाइटिस हो जाता है। सो डैम्प फूड्स बिल्कुल अवॉइड करने चाहिए हर किसी को, आफ्टर अ सर्टन एज, आफ्टर द एज ऑफ 30, एवरीवन शुड अवॉइड ऑल द डैम्प फूड्स इन द बॉडी इन लाइफ। फिजिकल एक्टिविटी मैंने बताया, जो भी फिजिकल एक्सर्शन ज्यादा करते हैं उनके अंदर यिन की डेफिशिएंसी हो जाती है, मतलब कि कोल्डनेस कम हो जाती है और हीट बढ़ जाती है। ऐसे ही जो नहीं करते हैं फिजिकल एक्टिविटी, दे लिव अ सेडेंटरी लाइफस्टाइल, उनके अंदर यांग की डेफिशिएंसी हो जाती है और यिन एक्सेस, मतलब वेट बढ़ जाता है। फ्लेम एंड ब्लड स्टैग्नेशन आई हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट। हमेशा फ्लेम और ब्लड को, स्टैग्नेंट फ्लेम और ब्लड को ट्रीट करने के लिए हम पेशेंट को बोलते हैं एक्सरसाइज करो। जितना आप मूव करोगे आपकी बॉडी में से फ्लेम निकलेगा और ब्लड स्टैग्नेट होने की बजाय अच्छे से मूव करेगा। स्लीप इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज ऑल आवर यिन एनर्जी बिल्ड्स अप ड्यूरिंग स्लीप। All the cells are replenished, which we have used during the day during our activity. They are replenished during sleep. Timing of the sleep is very important because 11 p.m. to 3 a.m. is the gallbladder and liver meridian time. During these 4 hours, there should be minimum activity, minimum exposure to the rays, the radiations. Only then the gallbladder and liver will be able to perform their function of detoxifying the body during the rest of the 20 hours of our day. Okay, so 4 hours of rest are very important for liver and gallbladder. So an REM sleep between 11 p.m. and 3 a.m. is a must. And seeing nowadays scenario, everyone keeps awake for a long time. You know, they sleep by 12, 1. So which is not good. Okay, so this insomnia can cause yin deficiency, like lack of melatonin, jiski wajah se kafi insomnia hota hai. So what are the methods to balance yin and yang?
One important method is acupuncture and moxibustion. We say whenever there is yang deficiency, we treat with moxibustion. Taki yang ko badhao, heat ko badhao. Heat ko badhane ke liye heat ka hi treatment do. Moxibustion is a herb. It's a herb which is grown in Himalayas. Jiski jo heat hai, bahut deep tak penetrate karti hai. Jo kisi bhi aur tarike se wahan nahi pahunch sakti deep areas of our body pe. To jo bhi yang deficiency ke patients hain unpe hum specific points pe moxibustion karte hain aur jo bhi yin deficiency ke ya yang excess ke patient hain unme hum acupuncture karte hain taki body ki heat nikal jaye bahar. So acupuncture is good to remove the heat of the body. Moxibustion is good to increase the heat of the body. And secondly, I would suggest they should take diet according to the yin and yang principle. And the lifestyle, change in the right style, lifestyle by having the right amount of exercise. Neither excess nor deficient. They should sleep at the right time. You should hit bed at 10 o'clock without any stimulants, like without any telephone or TV. Okay, so once you lie down at 10 o'clock, you are into deep sleep by 11, which is the starting time of the gallbladder meridian. So, and you can wake up at, say, any time after 3, which is a Brahm Muhurat, at which time it is the lung meridian time, where you have, if you do breathing exercises at that time, there is maximum energy going into your lung meridian. Okay, and lastly, manage your emotions by doing meditation. And meditation should be such that it makes you reach the alpha stage. Only then, alpha, if you reach the alpha stage, then only you are doing the proper meditation and you are making the yin energy in the body. Now, what is the mechanism of acupuncture? When you put in a needle, you know, there are certain feelings which a patient feels, like numbness, soreness, heaviness, distension. And objective are the effects we would like to have, the analgesic effect, sedative effects, immune enhancing effects, psychological effects, and motor recovery effects in paralysis. These effects have been proved through random control trials for different diseases. So there is a good scientific knowledge about it. So the acupuncture works at the neurological, hormonal, and psychological level. So if you want to talk about a little bit about PNST, so what we do in PNST, PNST is a prickling nerve stimulation technique. Okay, very, very effective. We identify the sympathetic harm. Sympathetic harm means the area of the disease. Right? If say patient says, patient of Parkinson's come to us. The Parkinson's, the main cause is the problem is in the basal ganglion. That means in the brain. If the patient comes to us with say sciatica, we know there is a disc problem. Okay, so the sympathetic harm is in the spinal cord, spinal column. Okay, so this is the area of the, we identify the area of the sympathetic harm. And then we use a very tiny device and just prick along that area and do the PNST, mainly through the interspinous area between the two spinous processes. We stimulate that particular spinal nerve. See, this is the dermatome chart and this is the model I'm showing, they are same. Okay, so you can see on the face, the areas are divided on the face. Area is innervated by the fifth cranial nerve, which is the trigeminal nerve. On the head also, the areas are divided. Front of the head, top of the head, and back of the head, the areas are divided. Then you see the whole trunk, the back of the trunk, the areas are divided according to the spinal segment they are innervated by. So they are called dermatomes. The PNST works on the dermatome pattern.
See, if you see the hand in the arm also, it is divided according to the dermatomes. The spinal, each dermatome is the area of the body which is innervated by that particular nerve. Like in the hand, it will be from starting from C4, C5, C6, C7, C8, and T1. Okay. In the front also, front of the trunk, we have right from T1 to T12 and L1. And then in the lower limbs, it is starting from L2 to S2 till the foot. So it's in PNST, it's very, very important to know these dermatome patterns. Okay. Dermatome, you have to identify, you can take this model, it is available online. This is called a dermatome chart or a dermatome model. You can then identify where the area of pain is. Okay. Suppose if the patient has got pain in the shoulder, okay, you just have to see in the model. See in the model, see that which nerve root it is supplying that area. Suppose the pain is along the anterior aspect of the shoulder. Anterior aspect of the shoulder, we have got C5. See this. It's written C5. Okay. So this anterior aspect is C5. So how will you treat with PNST? You go to the back and trace where the C5 nerve root comes from. It comes from under the fifth cervical vertebra. So we will do PNST. Okay. In that area, this is called the zero point of C5, where the nerve root is coming from. And then you will do PNST along the entire C5 dermatome. Okay. So this is the way we do. And before that, we do PNST for all the autoimmune diseases, chronic diseases. That is called basic PNST. Basic PNST is done on the head, on the face, back of the head, on the all the gingival points. All the acupuncturists must be knowing the location of the gingival points on the tip of the fingers. So there we do PNST for all the chronic diseases, all the autoimmune diseases, systemic diseases. Suppose you get a patient of diabetes. Okay. So diabetes, you will do basic PNST on the head, face and gingival points. And then you will do dermatomal PST. Dermatome means where you have the spinal segment coming out from the pancreas. So the sympathetic ganglion, which is present at the level of pancreas, that will be around 11th thoracic vertebra. I mean, your medical knowledge is very important for this. So 11th thoracic vertebra pe aapka जो है जो स्पाइनल सेगमेंट निकलेगा वो सिंपेथेटिक गैंग्लियन में जाएगा जो वो वाला गैंग्लियन जो है पैनक्रियास को जाके इन्फ्लुएंस करेगा. सो वी विल डू पीएनएसटी एट T11, जीरो पॉइंट ऑफ द T11, राइट. एंड देन वी विल आल्सो डू पीएनएसटी इन द फ्रंट वेयर द पैनक्रियास इज लोकेटेड. ओके. सो यू हैव टू आइडेंटिफाई the location of the pancreas, the surface anatomy of the pancreas. So you can do PNST there. So first PNST to balance the autonomic nervous system, which is done on the head, face and gingival points. Then PNST on the zero point from where the spinal segment is connecting to that particular organ. And thirdly, the PNST on the surface anatomy of the organ. Or if you have, say, problem of the sciatica. For sciatica, you again identify the dermatome. Suppose the patient has got sciatica on the lateral aspect of the
लेग नो पूरी साइड में जो है शियाटिका जा रही है, हिप से लेके नीचे पैर तक साइड में जा रही है, तो उसके लिए आप आइडेंटिफाई करेंगे कि L4 L5 का जो नर्व रूट है वो डिस्क जो है वो डिजेनरेट हो गई है और वहां से जो नर्व निकल रही है उसके ऊपर प्रेशर पड़ रहा है जिससे कि पूरे लैटरल साइड ऑफ द लेग में पेन जा रहा है नीचे एंकल तक और कई बार नीचे पैर के नीचे में झंझनाहट और टिंगलिंग भी हो रही है। सो ये हमें दिखाता है कि L4 L5 का नर्व रूट जो है वो प्रेशराइज्ड है। तो हम क्या करते हैं जब PNST करते हैं तो सबसे पहले हम L4 L5 आइडेंटिफाई करेंगे बैक में, ठीक है। ये आइडेंटिफाई करने के बाद यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे, यहाँ पे हम PNST करेंगे। PNST के लिए एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट होता है वो मैं आपको अभी दिखाती हूँ। आइडेंटिफाई करके देन वी विल ट्रेवल ऑल अलोंग द L4 L5 डर्मेटोम राइट फ्रॉम हियर टू द साइड एंड फ्रॉम द साइड ऑन द बॉटम ऑफ द सोल। सो वेयर एवर द पेशेंट इज हैविंग पेन अलोंग दैट डर्मेटोम स्टार्टिंग फ्रॉम L4 टू L5 वी विल डू PNST। सो PNST से ये होता है कि जो भी डिजीज प्रोसेस हो रहा होता है लाइक वेदर इट इज डिजेनरेशन, whether there is inflammation at the disc level, whether there is edema at the disc level, वो सारे ही problems जो हैं वो कम होती जाती हैं धीरे धीरे और patient को किसी भी surgery की जरूरत नहीं पड़ती है। 90% of the problem can be solved, 90% of the times the patient doesn't require any surgery. Only 10% cases जिनमें कि कई red flags होते हैं जैसे young patient है और उसका उसको हम पहले एग्जामिन करते हैं कि उसका स्ट्रेट लेग रेजिंग टेस्ट कितना है। अगर उसका बिल्कुल जीरो है या 15 डिग्रीज तक ही है और पैरों में बिल्कुल नमनेस आ चुकी है, दैट मींस देयर इज एक्यूट डिस्क प्रोलैप्स एंड पेशेंट कैन गो फॉर पैरालिसिस एनी टाइम, देन वी ऑलवेज टेल द पेशेंट टू गो इन फॉर इमीडिएट सर्जरी। सो लाइक दैट देयर आर केसेस जिसमें कि हमें रेड फ्लैग्स हमेशा देखने चाहिए कि इस पेशेंट को इस समय क्या ट्रीटमेंट की जरूरत है, इमीडिएट सर्जरी की जरूरत है और अगर नहीं देन 90% ऑफ द टाइम्स वी आर एबल टू टेक केयर विद PNST एंड आवर क्लासिकल एक्यूपंक्चर। थैंक यू डॉक्टर रंजन, एनी क्वेश्चंस? डेमो ऑफ दैट इंस्ट्रूमेंट मैम, आप वो इंस्ट्रूमेंट दिखाने वाली थी? हाँ, मैं एक सेकेंड आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको ये सेशन बहुत पावरफुल लग रहा होगा। हम जितना समझ लेते हैं एनर्जी को, और ये एनर्जी जो है ये प्रकृति को फॉलो कर रही है, नेचर को। सुबह होती है, सूरज आता है, प्रकाश आता है, यांग बढ़ने लगता है। शाम होती है, इन आ जाता है, रात आ जाती है। दिस इन यांग एनर्जी नेचर को फॉलो कर रही है। तो अगर हम नेचर को समझते हैं, नेचर को फॉलो करते हैं, नेचर के साथ रहते हैं, तो हेल्दी होना और हेल्दी रहना बहुत इजी हो जाएगा। यस मैम। सर, ये बहुत ही छोटा इंस्ट्रूमेंट है, अगर आप देखें इसका एक एंड जो है वो पॉइंटेड होता है, ठीक है। एंड Since this is Japanese, तो ये कई alloys से बना हुआ है और काफी costly होता है, but India में ये same चीज हमने बनवा ली है and it is only ₹500. So when we do PNST, suppose हम L4 L5 पे कर रहे हैं, मैं भी इतना नजदीक मत लाएं, थोड़ा सा दूरी रखें। तो इसमें क्या करते हैं, पहले जैसे हमने 0 point निकाला L4 L5 का, तो हम उसको जब भी करेंगे सेंटर में 2-3 बार ही टैप करा, सेंटर में टैप करा ऐसे, ठीक है, सेंटर में 2-3 बार ही टैप करके फिर हम उसको स्पाइरल वे में
स्पाइरल, ताकि वो पूरा जो नर्व रूट है वो इन्वॉल्व हो जाए. ये करेंगे और फिर जहां जहां पे जा रहा है ये L4 L5 उसके अलोंग लेते जाएंगे. एंड नीचे है तो नीचे भी ऑल अलोंग दी L4 5. ठीक है. और जो बेसिक हम करते हैं वो हम फेस पे करते हैं, हेड पे करते हैं. हेड पे जब भी हम करते हैं, हेड पे हम आगे से पीछे लेके जाते हैं सेंटर में. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. ये जब हम 1 2 3 4 5 कर रहे हैं, ये पूरे एरिया को हमने 5 में डिवाइड, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है. और वो इस तरह से डिवाइड करा है कि जब भी हम टैप करते हैं तो एक पर्टिकुलर नर्व है जो, जिसकी नर्व एंडिंग जो है वो स्टिमुलेट होती है. सो दे आर ग्रेट ऑरिकुलर नर्व्स, ग्रेट एंड लेसर ऑक्सीपिटल नर्व्स, ट्राइजेमिनल नर्व, फेशियल नर्व, जिसकी ब्रांचेस की हेड पे, फेस पे और साइड ऑफ द हेड पे जा रही है. तो हम उस हिसाब से, मैं उसके आपको पॉइंट्स के फोटोग्राफ्स दिखाती हूँ, डायग्राम्स के ना, जिसपे की एग्जैक्टली हम कर सकते हैं. ये करना तो सिर्फ यही है, ये यू हैव टू नो द एग्जैक्ट पॉइंट्स. आई विल सेंड यू द पिक्चर्स ऑल्सो. स्पेसिफिक पॉइंट्स हैं और एक स्पेसिफिक, एक्चुअली हम ऐसा चाहेंगे कि हम प्रॉपर पीएनएसटी के ऊपर एक वर्कशॉप करें जिसमें बेसिक्स ऑफ पीएनएसटी और प्रैक्टिकल, उसका एक एक पॉइंट पे कैसे हम उसको प्रैक्टिकल करके दिखाएं. और हर एक डिजीजेस के लिए हम लेमैन को भी वो कर सके, ये इंस्ट्रूमेंट वो ले सकते हैं तो भी अच्छी बात है, नहीं तो उसका इजी वे है कि टूथपिक्स जो होती है नॉर्मल टूथपिक्स, 5 टूथपिक लेके और उसको रबड़ बैंड से टाई कर दें तो एक एज उसका एक एंड थोड़ा पॉइंटेड बन जाता है और उस एंड से ही हम अपने आप भी पेशेंट जो है उसको जो पॉइंट्स हम सिखाएंगे वो कर पाएगा. अब जैसे किसी पेशेंट को सपोज कार्पल टनल सिंड्रोम है, CTS जिसको बोलते हैं, कार्पल टनल सिंड्रोम, जिसमें बहुत पेन होता है, नमनेस हो जाती है आर्म में, तो उसके लिए सिंपल है कि वो ये इंस्ट्रूमेंट ले और जो रिस्ट की क्रीज है ये, इस पे पहले टैप करे और फिर उसको राउंड में घुमाए लाइक अ स्पाइरल, अंदर से लेते हुए बाहर की तरफ. ठीक है, पूरी रिस्ट पे थोड़े थोड़े एरिया के बाद वो ऐसे करे. वेरी नाइस मैम. हाँ, तो ये करने से एकदम से उसे लगेगा कि जैसे पूरा ब्लड जो है रश कर रहा है, स्वेलिंग सबसाइड हो जाएगी, टिंगलिंग, पेन, सब कुछ खत्म हो जाएगा. तो इस तरीके से उसमें क्या होगा, हम हर एक डिजीज के लिए करके दिखा देंगे कि किस एरिया में हमें पीएनएसटी कैसे करना है. इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि ये जो है नर्व रूट कौन सा है. ये नर्व रूट हमारा होता है C6 C7. ठीक है, तो यहाँ पे इसके अलावा हम अपनी गर्दन पे जो है C6 C7 का जो नर्व रूट है उस पे भी ऐसे ही सेंटर में किया और उसके अराउंड ऐसे स्पाइरल किया. सिंपल, इट इज सच ए सिंपल एंड वेरी वेरी इफेक्टिव ट्रीटमेंट फॉर कार्पल टनल सिंड्रोम. पेशेंट को अगर टेनिस एल्बो है तो टेनिस एल्बो के लिए भी पेशेंट अपने पेनफुल पॉइंट्स मार्क कर ले, जहां जहां पे दबाने से बहुत दर्द हो रही है वो मार्क कर ले, उस पर अपना ये सेंटर में टैप करे और उसके बाद ये स्पाइरल वे में घुमाए. 3-4 जितने भी टेंडर पॉइंट्स हैं उन सब पे इसी तरह से वो करे. प्लस यहाँ ये जो है, ये जो नर्व रूट है ये है C7, तो गर्दन पे जो C7 नर्व रूट का सेंटर है उसको भी ऐसे ही ट्रीट करें. तो लोअर लिम के लिए मोस्टली L4 L5 L5 S1 ये यूज होते हैं और अपर लिम के लिए मोस्टली C5 C6 C7 और T1 ये यूज होते हैं. जैसे किसी को नेक शोल्डर की प्रॉब्लम है तो वो पूरा C4 से लेके T1 तक सेंटर में 0 पॉइंट्स पे करेंगे. इतना क्लियर नहीं नजर आ रहा ना, थोड़ा सा दूर, थोड़ा सा दूर.
और थोड़ा दूर मैम, फिर नजर आ तो रहा था, थोड़ा सा दूर करने पे हो जाता था ये, हम बस और पीछे हाँ ये ठीक है, यस आया ना, हाँ आया। उसमें ये है जैसे ये C4 है, तो C4 पे हमने टैप किया, फिर राउंड स्पाइरल स्पाइरल वे में, फिर C5 पे टैप किया फिर स्पाइरल, फिर C6 पे टैप किया स्पाइरल, C7 पे टैप किया फिर स्पाइरल, फिर C8 पे टैप किया स्पाइरल। तो ये 0 पॉइंट्स हमें सारे करने हैं। इसके अलावा जो भी प्रॉब्लम, जो भी एरिया है, टेनिस एल्बो का एरिया है, सीटीएस का एल्बो का, सीटीएस का प्रॉब्लम है, दोनों में हम इनफैक्ट अपर लिम की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं वो सब हम उसे उसके लिए ट्रीट कर सकते हैं। जैसे हमारे पास पैरालिसिस के पेशेंट्स आते हैं तो उनका रिस्ट ड्रॉप है, तो भी आप रेडियल नर्व इन्वॉल्व है उनकी, तो आप रिस्ट के एक्सटेंसर्स के ऊपर ये जितने भी एक्यूपंक्चर पॉइंट्स हैं, लार्ज इंटेस्टीन, स्मॉल इंटेस्टीन एंड ट्रिपल वार्मर मेरिडियन के, उनके ऊपर आप ये करिए अलॉन्ग विथ 0 पॉइंट्स। दिस इज द ट्रीटमेंट फॉर ऑल द प्रॉब्लम्स ऑफ द अपर लिम। ऑल द प्रॉब्लम्स ऑफ लोअर लिम के लिए L4 से लेके और L2 तक की 0 पॉइंट्स, और जो भी डर्मेटोम आपका इन्वॉल्व है, L4 डर्मेटोम है, तो ऊपर से लेके नीचे तक L4 वाला सारा टैप करिए, और L5 है तो L5 वाला सारा टैप करिए, S1 S2 वो अंडर द फुट जाएगा वो टैप करिए। दिस इज द मेन वे वी डू। वेरी शॉर्टली यू नो विद इन 3 months और सो we will conduct an entire workshop on PNST. Usually we conduct it for 5 days, but that's very elaborate and only for medical doctors. So for if we have a different audience, we can reduce it to 2 days workshop, and I think every day would be around 4 to 5 hours, and we can do that in about 10 hours, spreading out to 2 days, where we'll teach you the treatment of all the diseases through this treatment, PNST treatment, and we'll demonstrate it on a live person or on the model, whichever is possible. That will be better. Yeah. Thank you, ma'am. That's very wonderful. Thank you. Thank you so much. Two, three questions are there. Mm-hmm. समय तो ऐसे हो चुका है, स्टिल टाइम एक्यूट डिजीज एंड क्रोनिक डिजीज दोनों में क्या यूजुअली टाइम लगता है पीएनएसटी से ट्रीटमेंट में? एक्यूट में तो बहुत जल्दी इफेक्ट आता है, लाइक इन वन और टू सिटिंग्स ओनली द पेशेंट बिकम्स ऑलराइट। फॉर एग्जांपल आई हैड अ पेशेंट जिसको कि स्पोर्ट्स पर्सन था और हैमस्ट्रिंग पुल हो गया था, तो फिजियो ने उसके काफी फिजियोथेरेपिस्ट ने रिलीज करने की काफी कोशिश करी पर वो हुआ नहीं, एंड उसका नेक्स्ट डे फिर से फुटबॉल का मैच था, तो देन ही केम टू मी एंड हमने उसको एक ही सेशन पीएनएसटी का दिया, एंड इमीडिएटली आफ्टर द पीएनएसटी जो कि L4-5 मेरिडियन होता है, पीछे हैमस्ट्रिंग्स के थ्रू जाता है L4-5 डर्मेटोम, तो जीरो नीडल 0 पॉइंट्स पे लगाया और L4-L5 डर्मेटोम्स के थ्रू करा पीएनएसटी, और फिर एक टैग्स होते हैं हमारे जीरो नीडल्स की एक स्टिकर टाइप की नीडल्स होती हैं जो कि हम 0 पॉइंट्स पे लगा देते हैं, एंड ऑल अलोंग द पाथवे ऑफ द L4 एंड L5 स्पाइनल नर्व रूट इन द हैमस्ट्रिंग्स। सो लाइक इन द मॉर्निंग ही प्लेड हिज नॉर्मल गेम विदाउट एनी पेन। सो एक्यूट में बहुत जल्दी रिस्पॉन्स आता है, और क्रॉनिक में काफी टाइम लग जाता है। Chronic may usually we take about 10 to 15 sessions and we spread these 10 to 15 sessions over a period of 2 months. Every day na bula ke hum patient ko ek din chhod ke ek din bulate hain shuru mein, and as the patient gets better by 50 to 60%, hum usko week mein do bari bulate hain. Jaise 75% tak theek ho jata hai fir week mein ek bari bulate hain. So like this we take almost 2 months. Usually itne mein theek ho jata hai patient.
एंड बहुत ही कम पेशेंट्स होते हैं जिनको पीएनएससी के बाद हमें कोई और ट्रीटमेंट की देने की जरूरत पड़ती है, लाइक क्लासिकल एक्यूपंक्चर या मॉक्सीबस्टन, फिर उससे कंबाइन करते हैं हम। मैम आपने जो पीएनएसटी पे जो वर्कलोड वाला 2 डेज का वर्कशॉप कर सकते हैं, तो उसके लिए आपसे संपर्क कैसे किया जाए वो थोड़ा बता दें। सर आप तो जब मर्जी बात कर लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पास टाइम होना चाहिए किस समय आप फ्री होते हैं, और वेदर इट हैज टू बी यू वांट टू डू इट ऑनलाइन और यू वांट टू डू इट इन क्लासरूम। अब तो क्लासरूम्स भी खुल गए हैं, अभी इससे पहले तक हम ऑनलाइन ही करते थे, बट अभी तो दोनों कर सकते हैं हम। अगर इफ यू आर कंफर्टेबल विद ऑफलाइन तो क्लासरूम में भी कर सकते हैं सैटरडे संडे, एंड अगर ऑनलाइन कंफर्टेबल है तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं सैटरडे, एंड इट हैज टू बी अ सैटरडे एंड संडे। मैम आपका नंबर मांग रहे हैं सब पार्टिसिपेंट्स को कुछ चैट्स में, तो आपसे संपर्क करने के लिए कौन सा नंबर देना है? सर 9958805। एक मिनट मैम, 9558805 0594। चैट में वो नंबर आप सभी को पहुंच चुका है, आप वो आप नंबर यूज कर सकते हैं। और ऑनलाइन होता है तो दूसरे शहर के लोग भी मिल सकते हैं, जो दिल्ली के हैं वो ऑफलाइन अटेंड कर सकते हैं। ऑफलाइन ही ज्यादा अच्छा होता है जब हो तो, जब पॉसिबल है तो, नहीं तो फिर ऑफलाइन पॉसिबल है सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यू कैन डू, बिकॉज़ आई टीच डॉक्टर्स एक्यूपंक्चर, सो आई हैव जस्ट फिनिश्ड देयर कॉन्टैक्ट सेशन ऑफ 10 डेज, सुबह से लेकर शाम तक हम करते हैं 10 डेज के लिए रेगुलर एवरी डे, एंड आई डू इट एवरी थर्ड मंथ। तो अब फेब्रवरी में हमारा नेक्स्ट कॉन्टैक्ट सेशन है, उससे पहले पीएनएसटी का हम कर सकते हैं, डॉक्टर रमन एंड मायसेल्फ हम दोनों कंबाइन करके करते हैं, दोनों क्लासेस लेते हैं। दो क्वेश्चन और है मैम, रोल ऑफ एक्यूपंक्चर इन कैंसर। सर कैंसर इफ इट इज एन एस्टैब्लिश्ड कैंसर एंड स्टेजिंग इज आल्सो डन, देन आई डोंट टेक अप दोस केसेस फॉर एक्यूपंक्चर, जस्ट बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट दे कम विद द आइडिया कि एक्यूपंक्चर से ठीक कर देंगे, ऐसा नहीं होता सर। उसमें डाइट, योर लाइफस्टाइल, योर स्लीप, जितने भी फैक्टर्स मैंने आपको भी बताए हैं टू बैलेंस योर यिन एंड यांग ऑफ द बॉडी और टू मूव द ब्लड, बिकॉज एनी कैंसर इज अ स्टैग्नेंट ब्लड इन द बॉडी, तो उसको सब मूव करने के लिए बिसाइड्स एक्यूपंक्चर ये सारे फैक्टर्स भी इन्वॉल्व करने होते हैं। And unfortunately, patients don't agree to that. They just want ki needle laga ke aap theek kar dein humko, which is not possible. So, jo patients benign tumors ke saath aate hain humare paas, jaise ki fibroid hai, aur kahin bhi masses hain, but it has been proved to be benign. We tell them to do acupuncture and these factors. And if they are ready to do, we have had lot of cases where the tumor is totally gone. Just with lot of diet, lot of lifestyle changes. लेकिन जिसमें सिर्फ acupuncture वो करवाना चाहते हैं उनमें कुछ भी help नहीं हुई, because I don't think besides only acupuncture helps in controlling the tumor masses in the body. It has to be a combination of the holistic approach, and any patient who is ready to do that will benefit. And for as far as cancer and stage 2, stage 3, anything beyond stage 1, I prefer to send them to the oncologist. Stage 1 tak hum acupuncture with all the other methods control karte hain.